अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका प्यारा दोस्त अब्दुर्रहमान अमजद और मेरे चैनल का नाम है, जैसा आपको पता है, कार साइंटिस्ट है। आज मेरी वीडियो का मौजू है हैंड ब्रेक कैसे यूज करते हैं और हाउ टू वियर अ सीट बेल्ट। सीट बेल्ट कैसे बांधते हैं। सीट बेल्ट बांधना या हैंड ब्रेक की जगह काफ़ी लोगों को मुश्किल लगता है, हालांकि इतना मुश्किल काम है नहीं, ये गाड़ी चलाने से काफ़ी आसान है। चलो अब मैं आपको अपने आज के लेक्चर का पहले हिस्से के बारे में बताने लगा। ये है हैंड ब्रेक, ये इसके ऊपर बटन है जो इस वक्त इसको हमने यूँ प्रेस किया, ये नीचे चला गया, ये अब ऊपर है। इसको हल्का सा ऊपर प्रेस किया, बटन दबाया नीचे। ओके, नाउ मैं अब आपको बताऊंगा कि हाउ टू वियर सीट बेल्ट। अब मैं जब आगे होऊंगा तो ये नई बात है, मुझे स्ट्रेंग कैसा लगने से रोकेगा, फोर्स लगेगा मेरे पे और मुझे स्ट्रेंग सा लगने देगा। उस तरह हम सर की गहरी चोट से बच सकते हैं। और ये है बटन, इसको मैं यूँ प्रेस करूँगा तो ये भी इस तरह खुल जाएगा। मेरे दोस्तों, आप लोगों ने पिछली वीडियो पे कोई लागना खास लाइक और सब्सक्राइब नहीं दिए, प्लीज़। देखिए, बहुत ज़्यादा लोगों ने 121 व्यूज़ आए हैं, लेकिन लाइक और सब्सक्राइब का नाम ही नहीं है। कोई गलती है तो भाई बता दो कमेंट्स के अंदर क्या हो गया। और प्लीज़ मेरी इस वीडियो को भी लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मेरे आने वाले अगले रिव्यूज़ होंडा सिटी और वीगो डायरेक्ट के बारे में होगा इंशाल्लाह ताला। कुछ चंद दिनों तक मैं वो भी लगाऊंगा और ताकि आपको वो भी मिल जाए। ओके, अब टाटा बाय बाय, क्योंकि अब वक्त ख़त्म है हमारे पास। ओके बाय, शुक्रिया।